Still as a breeze, a river flowing deep. Don't wanna leave the air you breathe. Living mirrors dreams when I think of you and me. Don't wanna leave the world you see, and I will hold you down if love is still alive. It's all forgiven to my eyes. The tide has turned around. Just listen to the sound. Two hearts beating, beating time. अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? तो उम्मीद करती हूँ कि बिल्कुल खैरियत से होंगे। और आज है मंडे, लेकिन हम लोग आज बहुत ही मज़े का ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। अम्मी ने आज हलवा पूरी बनाई है, उसके साथ आलू बनाए हैं हलवा पूरी वाले, और सेवियां बनाई हैं। तो बहुत ही मज़े का अम्मी ने नाश्ता बनाया है। और अम्मी एक दो दिन से कह रही थी कि मैं बनाऊँगी, लेकिन आज तो उन्होंने हमें सरप्राइज़ ही कर दिया। तो आज मेरे हस्बैंड का भी ऑफ़ है, उन्होंने आज छुट्टी ली है, तो घर पे हैं वो, क्योंकि मेरी नंद ने आज वापस जाना है, उसको ड्रॉप करना था, तो बस आज उन्होंने ऑफ़ कर लिया है। और अभी हम लोग कर रहे हैं नाश्ता एंजॉय, उसके बाद बस हम लोग फिर निकलते हैं बाहर की तरफ। Around, just listen to the sound. Two hearts beating, beating time. Hey yeah, hey yeah, hey yeah, hey yeah, hey yeah. It's all forgiven. You and your wicked ways. You and your wicked ways. और आज हम लोग जिस टाइम घर से निकले, इतनी ज़्यादा धूप थी, तेज़ धूप के बहुत ज़्यादा हमें लग रही थी धूप। जैसे ही हम थोड़ा सा आगे गए तो वेदर एकदम से चेंज हो गया, बारिश स्टार्ट हो गई, और इतनी बारिश एकदम से आई ना कि मतलब हम खुद भी हैरान हो गए। और पिंडी इस्लामाबाद का मौसम ऐसे ही है, बिल्कुल एकदम से चेंज होता है, पता ही नहीं चलता। उसके बाद जो है हम लोग जैसे ही घर से निकले तो हमने सबसे पहले अपनी नंद को ड्रॉप किया, क्योंकि वो आई तो एक दो दिन के लिए थी, हमने उसको काफ़ी दिन रोक लिया था, तो अब उसने जाना था वापस। उसके बाद हम लोग जो है वो आए हैं मेरी आईसाइट चेक कराने। तो पहले तो मैं आपको ये दिखाऊं कि आप ये देखें कितनी ज़्यादा जो है बारिश के बाद अचानक से जब हम लोग यहाँ पे आए हैं, G9 वाली साइड पे हम जा रहे हैं, तो यहाँ पे एकदम से फिर धूप स्टार्ट हो गई। तो ये इस तरह का आज हमने बहुत ज़्यादा वेरिएशन देखी हम लोगों ने वेदर में आज। अच्छा जी, तो उसके बाद क्या हुआ कि मेरी जो आइज़ है ना वो बहुत ज़्यादा दर्द कर रही थी 2-4 दिन से। वैसे तो मेरी आई साइट वीक थी, लेकिन इतनी वीक नहीं थी, बहुत थोड़ी सी थी, दूर की थी, जो मुझे कभी कभी सर में दर्द होता था या आइज़ में। तो अभी ये था कि कुछ दिनों से, या शायद मैं एडिटिंग या व्लॉगिंग की वजह से, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी मेरी आइज़ में। मुझे विजन्स ब्लर आ रहे थे, और सर में भी दर्द हो रहा था, आइज़ में भी दर्द हो रहा था। तो मैंने अपने हस्बैंड और भाई को कहा कि आज तो मैं लाजमी जाऊंगी अपनी आई साइट चेक कराने। तो जब मैंने चेक कराई तो आप यकीन करें, मतलब आई वाज शॉक्ड। मैं बिल्कुल हैरान परेशान हो गई कि मेरी डबल क्या ट्रिपल आई साइट जो है वो वीक हो गई है ज़्यादा। तो और है भी दूर की, जिसकी वजह से मुझे इतनी प्रॉब्लम हो रही थी। तो मैंने पहले आई साइट चेक कराई, फिर मैंने वहाँ पे फ्रेम्स वगैरह देखे, तो मुझे कोई ख़ास अच्छे नहीं लगे। उसके बाद हम लोग जो है आए हैं G9 की साइड पे। तो यहाँ पे कराची कंपनी हम आए हैं, अम्मी ने कुछ चीज़ें भी लेनी थी जो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। और मैंने तो अपना मेन यही काम करना था जिसकी वजह से मैं आई। और फिर हम जैसे ही कराची कंपनी में एंटर हुए G9 में, तो फिर से बारिश स्टार्ट हो गई। तो ये जो है आज वेदर ने हमें काफ़ी ज़्यादा अपने जो है वो रूप दिखाए हैं। वेदर काफ़ी ज़्यादा चेंज होता रहा। और मैं जब आपको एक और बात भी बताऊं कि मैं बैंक में जब जॉब करती थी तो मैं यहीं पे होती थी G9 में ही। काफ़ी अर्सा मैंने यहाँ जॉब की, और बस थोड़ी सी मेरे हस्बैंड की ट्रांसफ़र हुई थी तो मुझे रिज़ाइन करना पड़ा था। लेकिन यह है कि
डेली मेरा यहाँ का आना जाना काफ़ी रहता था। तो आज काम तो मेरा था ही यहाँ पे। मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को थोड़ा सा ये भी दिखाऊं। कराची कंपनी यहाँ पे गोल्ड मार्केट सी है और बहुत अच्छी चीज़ें होती हैं, रिजनेबल होती हैं, बहुत अच्छी चीज़ें होती हैं। तो मैंने ग्लासेस का ऑर्डर दिया था और उसके बाद थोड़ा सा टाइम था, हाफ एन आवर था, तो मैं बाहर थोड़ा सा घूम फिर रही थी, चीज़ें देख रही थी। तब तक मैंने सोचा कि चलो ग्लासेस रेडी हो जाएंगी। तो ये मैंने ली हैं, 2 ग्लासेस मैंने बनवाई हैं। और जो इसका ग्लास है ना वो मैंने दिया है, वो यूवी रेजेस होती हैं, उसको प्रोटेक्ट करते हैं। थोड़ा सा कॉस्टली होता है, लेकिन ये है कि जब हम लैपटॉप मोबाइल्स वगैरह यूज़ करते हैं तो उससे जो रेजेस आती हैं उनसे प्रोटेक्ट करता है ग्लास। तो मैंने 2 बनवाई हैं, एक मैंने थोड़ी सी बाहर जाने के लिए और एक घर के लिए बनवा ली हैं, क्योंकि आई साइट बहुत ज़्यादा मेरी वीक हो गई है और अब मुझे कोई इसके अलावा हल ही कोई नहीं है मेरे पास कि मैं अब ग्लासेस यूज़ करूँगी और हर वक्त मुझे यूज़ करनी पड़ेंगी। तो अभी ये देखें आपके वो सारा काम कंप्लीट हो गया था। उसके बाद मैं आपको दिखाऊं कि शाम होने वाली है और कितना प्यारा व्यू है। अच्छा, आज ग्लासेस के वक्त भी ना एक पूरा टास्क ही था, क्योंकि जो मुझे पसंद आती थी वो मेरे भाई को अच्छी नहीं लगती थी, जो भाई को अच्छी लगती थी वो मेरे हस्बैंड को अच्छी नहीं लगती थी। तो तकरीबन 1 घंटा तो यही कुछ चलता रहा कि ग्लासेस पसंद ही कोई नहीं आ रही थी। एंड में ये 2 जो हैं इन पे हम सब ने मतलब रजामंदी दी, सबको ये पसंद आ गई, तो हमने ये 2 फाइनल की। दिल तो मेरा चाह रहा था 1-2 और भी बना लूँ, लेकिन अब जब जाते हो ना ऐसा कुछ लेने के लिए, इंसान इतना कंफ्यूज हो जाता है, ये ले या ना ले, क्या ले, बहुत कंफ्यूजन हो जाती है। तो बहरहाल शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ये काम मेरा कंप्लीट हो गया है। और ये देखें, मैं आपको वॉशिंग मशीन्स दिखाऊं। ये तकरीबन 7,000, 8,000, 9,000 की रेंज में थी और स्पिनर के साथ थी, ड्रायर भी इसके अंदर था। बहुत अच्छी थी, अगर आप लोगों ने लेनी हो तो। मेरे पास तो ऑलरेडी है, मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं, क्योंकि मेरी तो खैर सुपर एशिया की है, लेकिन ये और दूसरी कंपनीज़ की भी पड़ी थी यहाँ पे। और बस उसके बाद हम लोगों ने सुबह से नाश्ता किया हुआ था और तकरीबन अब रात ही हो गई है। कामों में बिज़ी थे, कुछ खाया नहीं था, तो अब हमने सोचा कि चलो थोड़ा बहुत तो इतना चलता है, ज़्यादा नहीं तो। और इसलिए अभी हम ले रहे हैं फ़्राइज़। और वैसे ये फ़्राइज़ ना मैं पहले बहुत खाती थी, लेकिन फिर वेट की वजह से मैंने बिल्कुल ही छोड़ दिए। और अभी भी बस मैं ये ले रही हूँ। मैंने सोचा कि चलो थोड़ा बहुत हम लोग अभी इसको एंजॉय कर लेते हैं। मौसम भी बहुत ही हसीन हुआ है आज। ज़्यादा तो पेट नहीं भरना, फुल नहीं होना, लेकिन थोड़ा बहुत इसको हम एंजॉय कर लेते हैं।
और यहाँ पे हम लोग जा रहे हैं, एक नया पुलाव जो है वो यहाँ पे ओपन हुआ है। और आप लोगों को मैं एक बात बताऊँ कि मैं जो भी नई चीज़ ट्राई करती हूँ मैं आपको रिव्यूज़ ज़रूर देती हूँ, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है नई नई चीज़ें ट्राई करना। ज़रूरी नहीं होता कि जो चीज़ मैं आप लोगों को दिखा रही होती हूँ वो सारी मैं अकेली बैठ के खाती हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। मतलब हम टेस्ट ही करते हैं किसी जगह को, अगर ट्राई करना हो तो आप ये देखें कितना मज़े का पुलाव है। और हम लोगों ने सुना था इसके बारे में, तो आज हम इसको ढूंढते ढूंढते यहाँ पे आए। और यहाँ पे G9 में, कराची कंपनी में ही, जहाँ पे स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक है उसके बिल्कुल साथ ही है ये। तो मैंने आप लोगों को मेन्यू भी दिखा दिया है, नेम भी आप लोगों के साथ शेयर कर लिया है। बहुत ही मज़े का था, सीरियसली बहुत ही मज़े का पुलाव था। और अभी हम सब इसको एंजॉय कर रहे हैं। हमने बस इतना ही मंगवाया था, उसके साथ हम लोगों ने मंगवाया था ये पेंडा, जिसको सोबत भी कहते हैं, चूरी भी कहते हैं हम लोग। और आप लोगों को पता है, मैं शेयर करती हूँ कि हम लोग ये घर में भी बनाते हैं, बहुत शौक़ से खाते हैं और हमारे एरिया की ट्रेडिशनल डिश भी है। लेकिन ये मुझे खैर ऐसी कोई ख़ास पसंद नहीं आई थी, मैं झूठ बिल्कुल नहीं कहूँगी। लेकिन जो इनके राइस थे तो बहुत ही मज़े के थे, सीरियसली बहुत अच्छे थे। और उसके साथ मैं आप लोगों को ये भी दिखा दूं कि अम्मी ने कल बहुत ही अच्छी शॉपिंग की। अम्मी ने काफ़ी सारी अपनी ज्वेलरी ली और बहुत ही अच्छी ली, सीरियसली। उसके साथ अम्मी ने टेलर से कपड़े भी लिए, तो ज्वेलरी मैं आपको दिखाती हूँ। और शॉपिंग इस वजह से की कि अभी एक बहुत ही क्लोज़ जो है वो शादी आ रही है कमिंग डेज़ में, कमिंग वीक में, उसके लिए बस तैयारी वगैरह चल रही है। तो अम्मी उसी के लिए सब कुछ ले रही थी। और आप लोग ज्वेलरी देखिए, एंजॉय कीजिए। और मैं इंशाल्लाह ताला आपसे फिर बहुत जल्दी एक नए व्लॉग में मिलूँगी। और अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।